dinner starts at 7 o'clock. What time did he finish dinner? जी समझ आया ये? सर लिख भी दिया। ठीक है बिल्कुल ठीक है। सर ये आप अपनी तरफ से कैंसिल करें, मेरी तरफ से नहीं हो रहा है, पता नहीं। अच्छा अच्छा ये इसके बाद ये ख़त्म हो गया ना? इसके बाद ये है और कुछ? बस खत्म, ऊपर चले आप। अगला सवाल कौन है? पेज 161 मेरे पास इस वक्त इसमें नहीं है। एक मिनट में अभी डालता हूँ थोड़ी देर में। 161 जी 161 में जो क्वेश्चन नंबर 3 पढ़े। Read out question number 3 on page 100. जी बेटा। सर किधर चले गए थे? वो डिस्कनेक्ट हो गया था। उसने मुझे बना दिया। हाँ तो वो जब डिस्कनेक्ट होता है ना तो उसको पार्टिसिपेंट को बना देता है। जी ये क्वेश्चन है बेटा, जॉन स्टार्टेड पढ़ें और इसका आंसर बताएं जल्दी से। बहुत आसान काम है ये। जल्दी जल्दी करो, आज टाइम के चैप्टर खत्म करना है। जी सर कैंसिल करें? आप वैसे बताते, मैं कर दूंगा इसको। गोला बना दिया। बता दें आप, टाइम कम है। हाउ मच टाइम डिड ही स्पेंड? यस 4 मिनट्स। जुबान से बोलो बेटा। यस मुझे कॉल करके बता वो 40 मिनट्स। हाँ बस डायरेक्ट आप बोल दो, मैं लिख दूंगा। आगे बताओ, अगला सवाल बताओ। Alice started. Sir, Alice finished her exercise. She started for 30 minutes. Sir, इस वाले का मतलब क्या है? कह रहे कि एलिस ने फिनिश कर ली हर एक्सरसाइज एट 8:10। उसने 8:10 पर अपनी एक्सरसाइज ख़त्म कर दी। ठीक है, और आगे कह रहे हैं कि व्हाट टाइम डिड शी स्टार्ट, किस वक्त उसने स्टार्ट की थी एक्सरसाइज फॉर 20 मिनट्स 35 मिनट्स। इफ़ शी एक्सरसाइज, अगर वो 25 मिनट उसने एक्सरसाइज की तो उसका बताओ कि वो उसने कब स्टार्ट की थी। टाइम क्या था उस वक्त जब उसने स्टार्ट की थी? किस टाइम स्टार्ट की थी? सेवन 40। शाबाश। 7:45। चले आगे आगे पढ़े आगे। जी Jan reached the library at 2:15 and left the library at 15 and 5.
this day, 3:15, 2:15, 1 hour. ठीक है, नेक्स्ट पढ़े। Can you notice like yeah. Dinner starts at 7:50. The food needs to be prepared 40 minutes and bake for 1 hour. What time do you start preparing food? Dinner starts at 7:10. 7 o'clock. The food needs to prepare for 45 minutes and bake for 1 hour. They start preparing food. जी 1 सेकंड सर। यानी 7 बज रहे हैं तो पीछे आएगा 6 पे और 45 मिनट पीछे। मेरा पढ़ लीजिएगा। चले नेक्स्ट। यहाँ पे क्या है? सर अब आपकी आवाज हल्की हो गई। अच्छा अच्छा, अब यहाँ पर पढ़े। Pride, Gopal and Vicky had to discuss their project. School ended at 1:20. I have piano 30 for an hour. I have dance practice from 2:45 to 4. I also have to be home by 8:30 in the evening. I have football practice to 3 to the 4 past quarter. सर इनके लिए टाइम बताने का किस टाइम पे ये लोग मिले? हाँ 1:40। सर ये नहीं बताया कितने मिनट का प्रोजेक्ट? What is a good time for them to meet up? एक्सप्लेन। सर इनके लिए जो साइड टाइम रहेगा वो रहेगा 9:30। सर 9:30 का सही है? देखे ना, had to meet to discuss their project। हाँ 9:30 भी सही है, लेकिन इस टाइम तक लोग सोने लग जाते हैं, तो अगर आप को 2 बजे बुला लें अगर सबको, तो हो नहीं जाएगा। सर फिर ये तो 2 नहीं सर 2 बजे भी नहीं आ सकते। क्यों? राइड का मसला है। फरीद का क्या मसला है? फरीद का जो है वो लेसन 2:30 1 घंटे का प्रोजेक्ट डिस्कस करना होता है सर। डिस्कस देयर प्रोजेक्ट स्कूल एंडेड एट, तो ये तो 2 बजे उन्होंने 2 बजे का सही है सर। उन्होंने 2 बजे उन्होंने ये नहीं बताया कि 1 घंटे करना है, ठीक है? तो आप यहाँ पे 2 बजे लिख सकते हैं, और दूसरा एक है आप 8:30 भी लिख सकते हैं। और 1:40 भी हो सकता है जब इनकी छुट्टी होती है। सर ये भी ज़्यादा पॉसिबल है। 1:40 से लेकर हाँ पॉसिबल। सर 1:40 से तो बच्चे स्कूल से निकलेंगे तो पहुंचते तो 2 ही बज जाएंगे ना। नहीं तो ये तो बोला नहीं उन्होंने कि घर पे जमा होंगे, या बस उन्होंने कहा कि टू मीट
to discuss their project. School ended at 1:40 in the afternoon. ये भी कर सकते हैं कि अगर 4 बजे के बाद 4 बजे रख लें, 4:15, 5 बजे रख लें, ठीक है, तो उस टाइम भी सब लोग शाम का टाइम ज़्यादा बेहतर रहेगा। और ये मेरे ख्याल से 5 बजे का टाइम ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इस टाइम कोई भी बिज़ी नहीं होगा, और दूसरा ये कि ये लोग शाम के टाइम अपने इजी होके आ जाएंगे आराम वगैरह करके। सर आपकी आवाज़ बहुत हल्की आ रही है। और ये भी देखें कि इसने कहा है कि इसमें ये भी कहा है कि जो दूसरा वाला जो है बंदा गोपाल, वो जो भी है, वो कह रहा है कि मुझे 8:30 पर घर में होना है, उसके बाद मैं घर से बाहर नहीं निकल सकता। आई ऑल्सो हैव टू बी होम बाय 8:30 इन द इवनिंग, ठीक है ना। तो इसलिए हमें ज़्यादा रात में नहीं जाना है, बल्कि हम शाम के अंदर इसको कर लेंगे, ठीक है। और इसकी रीज़न आप क्या लिखोगे कि इवनिंग जो है वो, इसकी रीज़न आप क्या लिखोगे यहाँ पे, व्हाट इज़ द गुड टाइम फॉर देम टू मीट अप, एक्सप्लेन एज दे ऑल आर। इससे आप क्या लिख सकते हो, दे ऑल आर फ्री एट दिस टाइम, दे ऑल आर। आप अपनी बुक में पेंसिल से लिख लो, फिर बाद में आपको वो फ्री एट दिस। मत लिखो, आप बुक पे लिखो अपनी, आपको स्क्रीन पे लिखना ज़रूरी नहीं है, बुक में लिखो अपनी, बुक में लिखो अपनी। ओके ओके। सर बत्ती को जल्दी। सर ये तो मुझे अपने बारे में बता रहा है ना कि मैं कितने बजे उठता हूँ। सेकंड वाला, व्हाट टाइम डिड यू वेक अप टुडे, आज कब उठे थे आप? 2 मिनट पूरा करो। जी आज जरा एक बार था ना, तो हमका घंटा लेट हुआ, 2 घंटे लेट हुआ। 8, 9, 7, 7:30, ठीक है। व्हाट टाइम इज इट नाउ, क्या मतलब है इसका, क्या मतलब इसका, व्हाट टाइम इज इट नाउ। मैं लिख रहा हूँ सर। देखो (11:26, 12:26), ठीक है। चले आगे आ जाए। आगे लिखा हुआ है हाउ लॉन्ग हैव यू बीन अवेक, ये इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। हाउ लॉन्ग हैव यू बीन अवेक मतलब क्या है इसका, पार्ट सी का इसका मतलब क्या समझ आ रहा है आपको, पार्ट सी का। अभी क्या टाइम हो रहा है? नहीं, सी जो है, सी पार्ट सी, हाउ लॉन्ग हैव यू बीन अवेक। नजर नहीं आ रहा बेटा अपनी बुक पे देख लो ना, मैं ऊपर करूँगा ना तो फिर वो आपकी ये जो राइटिंग है ना वो हो जाएगी। चलो मैं यहाँ लिख देता हूँ। सर हो गए खत्म। सर आपकी भी वही हो रही है। क्वेश्चन का मतलब बताइए मुझे, हाउ लॉन्ग हैव यू बीन अवेक का मतलब। 8
आप कितने घंटे जाग चुके हैं? हाँ, यानी आपको जागे हुए कितना वक्त हो गया, यानी सो के उठे हुए कितना वक्त हो गया, तो कैसे पता चलेगा? सर मैं बता रहा हूँ। 5 hours and 56 minutes. नहीं, आप गलत बता रहे हैं। देखिए 7:30 से लेकर 11:30 तक आपको 4 आवर्स हो जाएंगे। 4 hours and 26 minutes. और फिर मेरी बात गौर से सुनो, 7:30 से 11:30 तक 4 आवर्स हो जाएंगे, और फिर उसके बाद 11:30 से लेकर 12:26 तक 56 मिनट्स होंगे, क्योंकि 4 मिनट कम है पूरे आवर में। तो यहाँ से आ जाएगा 56 मिनट्स। समझ आई बात? समझ आई? नहीं आई? तो ये ड्यूरेशन निकाल रहे हैं, ठीक है, ड्यूरेशन यानी टाइम इंटरवल। अब आप ये आ जाए 163। अरे मैं ऊपर नहीं करी, इनका मुझे पता है। चले, there are dash months, there are dash days in a week, there are dash days in January। अब हमारा टॉपिक आ गया रीडिंग अ कैलेंडर। जी, जनवरी में कितने होते हैं? 29, 30, 31। जी भाई, क्या हुआ? लिख तो दिया था। जनवरी में कितने दिन हैं? 31। ठीक है, आगे आ जाओ, अब अगला सवाल पढ़ो। Here is the calendar. Here is the calendar, जुलाई के कैलेंडर में दूसरा सवाल हमारा, What day of the week is 4th July? 4 जुलाई को, ठीक है, मैं लिख दूंगा मंडे। ठीक है, चलो आगे चलो। नेक्स्ट, what is the third Wednesday of July? Third Wednesday of July. हाँ, Third Wednesday. 13. गलत। This is first Wednesday, this is second Wednesday, this is the third Wednesday। तो ये वाला गलत है और ये सही है, यानी कि 20। ठीक है, आगे आ जाए। How many days are there from 10th July to 17th July? अरे छोटे सर, एक सेकंड, मुझे पता है सर। 10 से 17 तक कितने दिन हो रहे हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7।
ठीक है, 10 से लेकर 17 तक। अगर 10 को भी गिनते हो, 10 को भी, तो फिर कितने हो जाएंगे? 8 दिन हो जाएंगे। ठीक है, कितने दिन आएंगे इसमें? 8 दिन आ सकते हैं, 7 भी आ सकते हैं, 8 नहीं, जैसे 8 ही नहीं आएंगे, क्योंकि 10 को भी काउंट करोगे, 17 को भी काउंट करोगे, तो 8 डेज आएगा इसका आंसर। ठीक है, आगे आ रहे हैं, यहाँ पे क्या आ रहा है? ये Dental checkup 4th November. There is a list of Peters. The book with photos are there. Dental checkup 4th November. Baseball practice 1st and 3rd Thursday of November. ये सब दिया हुआ है, और नीचे उन्होंने कैलेंडर दिया है। आगे क्वेश्चन आ रहा है, पीटर विल गेट द रिजल्ट ऑफ हिज पियानो एग्जाम 3 weeks आफ्टर द एग्जाम। एग्जाम कब है इसका? पियानो एग्जाम 1st Monday of November। तो क्या होगा इसका आंसर? पीटर विल गेट द रिजल्ट ऑफ हिज पियानो आपकी आवाज इतनी हल्की आ रही है। अच्छा, आवाज में तेज करता हूँ, 1 मिनट। जी, अब सही हो गई? और हल्की हो गई। अब आवाज़ ठीक हो गई मेरी? ठीक है, ज़्यादा तेज हो गई। बस अब अपना वॉल्यूम कम करो। देखिए, अब यहाँ पर जो कह रहे हैं कि व्हाट इज द डे दैट ही विल गेट द रिजल्ट ऑफ हिज पियानो एग्जाम। इसके पियानो का एग्जाम लिख भी दिया। 1st Monday of November। तो 7 को उसका एग्ज़ाम है, और 3 हफ्ते बाद 1 2 3, तो 3 हफ्ते के बाद, 1 हफ्ता मतलब अगर उसे, तो संडे को तो हो नहीं सकता, तो 28 योर आंसर इज राइट। तो 28 ही होगा उसका, सही है, 28 हो जाए। टीचर विल be baking chocolate 2 days before the carnival. What is the date that he will take the cupcakes? Carnival से 2 दिन पहले। Carnival इसका कब तो मतलब पहले कार्निवल, अच्छा 24 को, 2 दिन पहले मतलब जी 2 days before, बाद में पहले 22 को। 20। अरे मेरी तरफ से लिखा हुआ है। So नहीं। 22nd अरे मेरी तरफ से आ रहा है। आपने कुछ लिखा हुआ है। So 24 को उसका कार्निवल है, तो 2 दिन पहले, यानी 22 को, 22nd को उसकी जो है वो भी क्या करेगा, बेक करेगा cupcakes। So this 22nd is right. Fill in the blanks with the most suitable answer. Suitable answer, suitable. Builder to 3 days, 3 years, a month. Sir, month होगा इसका, month. Good, very good. Answer इसका A football champion lasts for 2 hours. competition lasts for 2 hours. ठीक है, At 8:21 ends. to hatch into chick। hatch into chick का मतलब है कि चूजा बन के और अंडा टूटना। ठीक है, हैच का मतलब होता है उसका, यानी चूजा जो 21 hours. चूजा जब बनता है, अंडे से जो चूजा बनता है और वो उसमें से तोड़ के निकलता है, तो उसका हैचिंग है। तो 21 तो 21 क्या होगा? क्या 21 मिनट में बन जाता है चूजा, या 21 हफ्तों में बनता है, या 21 दिनों में बनता है, या
इंसान बनते हैं। मुर्गी कितने पक लेती है, मुर्गी बैठी रहती है, बैठी रहती है, बैठी रहती है। कितने दिन में? 21 महीने में 21 दिन में। 21 दिन में। तो यहाँ क्या आ जाएगा? ये बिल्कुल कॉमन जनरल नॉलेज के और कॉमन डेली लाइफ के। लियोनल went on a holiday to London for 3 dash. मंथ Went on a holiday to London. तो ये मंथ हॉलीडे में गया था। तो वो 1 मिनट, जो हॉलीडे होते हैं वो 3 महीने के तो नहीं होते, तो इसमें वीक्स होगा, वीक्स होगा। नॉर्मली इतनी लंबी छुट्टी कौन देता है? 3 महीने तो सही भी नहीं होती छुट्टी। हमारे स्कूल में कहाँ होती है भाई 3 महीने? नहीं लेकिन मेरे वहाँ वाले ना तो पहले पढ़ते हैं। कहीं इस साल भी तो ही है चिकाजी, इस बार तो 2 साल की हुई। वो तो लॉकडाउन की वजह से होती है, शेड्यूल में छुट्टी होती है, मैक्सिमम 2 महीने की होती है। ये तो सर वन लिख दे। 3 वीक्स और 3 हफ्ते की छुट्टी के लिए गए थे। वैसे भी वो क्या कर रहे हैं, छुट्टियाँ गुजारने जा रहे हैं। फिर हमें 3 महीने के लिए छुट्टियाँ गुजारने के लिए कितना लंबा अच्छा अब कर शेप क्रूज। 30 आप क्रूज शिप, और इसका मतलब क्या है सर? क्रूज शिप इसका होती है, मतलब क्रूज शिप होती है। गूगल पे लिखे रहेगा, आ जाएगा। क्रूज शिप, क्रूज शिप क्रूज शिप होती है। बोलो तो मैं लिख देता हूँ। ये होती है क्रूज। ये होती है क्रूज शिप, जो बहुत बड़ी शिप होती है, जिसमें समझने के पूरे एक सिटी या एक पूरा इलाका जैसे सर ये पूरी दुनिया जा सकती है। बहुत सारे लोग इतनी बड़ी इसे कहते हैं क्रूज शिप। एक ये वाली भी तो है सर, ये वाली। मतलब एक पैसेंजर शिप होती है, स्टॉप से डिस्टेंस टू ड्रॉप ऑफ कोविड। ये बहुत बड़ी शिप, पहली मर्तबा देखा। A cruise ship takes 35 days to sail from London to Singapore. 35 hours। नहीं, जो इनका तो सफ़र होता है। अब ये हमें क्योंकि आइडिया नहीं है कि लंदन से सिंगापुर कितना दूर है, ठीक है? तो सर ये अगर हम सर्च कर इसको लेना। गूगल पे लिखते हैं लंदन टू ये तो सर मन शुरू हो गया। एयर्स का तो इतना बड़ा डेज होगा, बीच में जाए। डेज होगा, डेज वीक्स होगा। सिंगापुर सेलिंग टाइम इंडोनेशिया, तो ये डेज में आएगा। नॉर्मली डेज में इट टेक्स बता रहा है, इट टेक्स ये देखें, इट टेक्स 47 to 51 मुझे days। नजर नहीं आ रहा, आपने क्या भी बोली हुई है अभी तक। अच्छा शेयरिंग ये लिखा आ रहा है। अगर शिपिंग एक्सप्रेस है, शिपिंग एक्सप्रेस अलग चीज़ है, और जो शिप जो होती है वो जो शिप होती है ना, फ्राइट शिप भी है, तो उसमें क्या लिखा हुआ है 47 to 51 days आ रहे हैं, ठीक है? और एक यहाँ पे क्वेश्चन आंसर भी आ रहा है कुछ, ठीक है ना? तो बस इससे हमारा आइडिया हो गया कि ये जो है बहुत ज़्यादा दिन, यानी 35 जो होंगे वो क्या हो गया 35
डेज आएगा, ठीक है। आगे बढ़ो। 13 Luke dash to 4 Mr. dash Luke to paint their house 4 hours. क्योंकि पूरा घर है, ठीक है, तो पूरे घर में 4 कितना hours. टाइम लगेगा? 4 घंटे में घर लगभग होगा हजारों पूरा पूरा घर। पढ़ जाऊंगा। घर में 3 कमरे तो होंगे ना कम से कम, जैसे आपके घर में है। तो सर 3 जब कमरों में कौन सा ज्यादा टाइम लगता है? 1 घंटे में 1 कमरा हो जाए नहीं, पूरे 1 घंटे में। चारों दीवारें होती है, छत होती है, फिर दूसरा कमरा है, फिर जो है वो कॉरिडोर होता है, फिर उसके बाद जो है वो आपका किचन होता है, बाथरूम होता है। तो मेरे ख्याल से तो ये 4 डेज आएगा। वीक्स होगा हाँ, सर। वीक्स तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। एक सेकंड बाबा से पूछता हूँ। हाँ चलो पूछो। सर 4 days। डेज आ रहा है ना, तो यहाँ पर ये बाबा तो चैप्टर ये एंड हो चैप्टर एंड हो गया। इसके बाद जो हमारा चैप्टर है वो ये टाइम एंड डेट का चैप्टर हमारा है। इसके बाद जो हमारा चैप्टर है वो है नंबर क्रंचिंग, है ना, यही वाला है ना, इंडेक्स इंडेक्स नंबर क्रंचिंग है सर। ये चैप्टर हमारा 1 2 3 4 5 6 7 8 12 खत्म हो गया। अब नंबर क्रंचिंग है, हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये चैप्टर में थोड़ा सा पहले ये ये हमें खोलना पड़ेगा 167। ये कौन लाइनें बना रहे हैं? ये है हमारा नंबर क्रंचिंग। नंबर क्रंचिंग का मतलब होता है क्रंच। क्रंच का मतलब जो होता है हमारा वो, जैसे आप कोई चीज़ होती है ना उसको कहते हैं क्रंची है, बहुत क्रिस्पी है, क्रंची है, ठीक है। तो सर आपने मेरी स्टॉप कर दी जी स्क्रीन अपने वीडियो। You can't start your video because the host has stopped it. रिकॉर्डिंग हो रही है। नहीं ये लिखा हुआ है you cannot start your video because the host stopped it. तो मैंने की हुई है ना, एक बंदा ही स्क्रीन वो कर सकता है ना। वीडियो आप रिकॉर्ड करना चाह रहे हो क्या? नहीं अपनी वीडियो खोलना चाह रहा हूँ। हाँ, लैपटॉप पे आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो, मैं यहाँ पे परमिशन दे देता हूँ आपको। ये मैं अलाउ टू रिकॉर्ड तो होता है, तो ये आप हो गया, मैंने अलाउ कर दिया। आप अगर रिकॉर्डिंग करोगे तो उसमें जो ऑप्शन आ रहा होता है रिकॉर्डिंग का, ठीक है, वो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ रहा होता है, जो 3 डॉट्स बने हुए हैं ना राइट साइड पे, उधर आ रहा होता है। इधर Recording in progress. pause stop recording। सर हो गई शुरू। चले नेक्स्ट है नंबर्स इन स्टेप्स। देखो ये कोई मुश्किल नहीं है, ये नंबर क्रंचिंग में तकरीबन रिपीटेड टॉपिक्स। नंबर्स इन स्टेप्स आप कर चुके, मेरी आवाज़ सही आ रही है? यस यस नंबर्स इन स्टेप्स देखो होता है कि जैसे 10 20 30 40, तो 10 का स्टेप हो रहा है। अगर मैं माइनस में जाऊँ तो 90 85 80 75 70, तो ये 5 का स्टेप हो रहा है। और इसमें काउंटिंग ऑन और काउंटिंग बैक होता है, यानी जो आगे की तरफ जा रहे हैं तो काउंटिंग ऑन है, और पीछे की तरफ आ रहे हैं तो काउंटिंग बैक है। तो अब यहाँ पे क्या करना है, हमें मिसिंग नंबर्स लिखना है। ये आपको कोई करा हुआ है? राउंडिंग ऑफ राउंडिंग ऑन करी है। राउंडिंग नहीं, काउंटिंग ऑन वो भी करी हुई है, वो भी करी है, मैं स्कूल में करता है। की हुई है ना। तो मुझे ये आंसर बता दो उसका जल्दी जल्दी, मैं लिखूँगा भी। 2 4 6 8 10 12 सेकंड आ जाओ, सेकंड 1
121, 123, 123, हाँ, इसके बाद 125, ठीक है, इसके बाद 129 के बाद 130, हाँ 130, 131 और 135 के बाद 137, चलो नेक्स्ट आ जाओ, सी पार्ट आ जाओ। 97, 95, 93, 91, पढ़ते 90, पढ़ते रहो। 93, 91, 90, 90, हाँ 90 90, yes. सोचो आप यहाँ पे 93 था, अभी 91 हुआ, तो एक कैसे कमाओगे? यहाँ तो दो कमाओगे। यानी 79, 79, 89, 89, 89, हाँ 89, सोच के बोलो, की बात है, 79 या 89? 89, चलो आगे चलो। 87, 85, 83, चलो नेक्स्ट आ जाओ, पार्ट बी। 876, 874, 877 तो इतने सा 872, 870, हाँ 872, 870, 865, नहीं 864, 868, सोच के बोला कुछ। 864, चलो इधर आ जाओ, राइट द मिसिंग नंबर्स बाय काउंटिंग ऑन और काउंटिंग लेफ्ट इन स्टेप्स ऑफ 5। स्टेप्स ऑफ 5 5, 10, 15, 20, 25, 30, 25, 30, 35, आगे आ 40, 45, 50, बी 204, 204, 209, 214, 219, सही है, आगे बढ़ो। 19 के बाद 24, ठीक है 24, ठीक है 29, ठीक है, सिर्फ 29 नहीं 200 भी आएगा। 139, 39, आगे आओ, 239 शाबाश। चलो नेक्स्ट आ जाओ, आठवीं। 8वीं काउंटिंग ऑन है, राउंडिंग बैक है, राउंडिंग नहीं राउंडिंग है, काउंटिंग है, सी काउंटिंग, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। लिखा हुआ है काउंटिंग ऑन और बैक इन स्टेप्स ऑफ 5। स्टेप 5 का देखो। ओके तो यानी 338, 330, क्या होना चाहिए? प्लस 5, 98, 328, सही है, 323, 313, सही है, 18 ये तो इसी तो यहाँ पर आ गया था, मैं दोबारा कैसे? 303 और 38, 38 तो 38 हो गया। 308, अच्छा चलो लास्ट पार्ट। ये तो पूरे 4 करना पड़ेंगे इसके, यानी 8 के बाद 7,
8 12 7 12 ये क्या 12 यहाँ भी ये क्या है ये कैसे 7 12 7 12 हाँ 7 12 712 यस कैसे भाई ये तो 812 था 805 700 100 कम कर दिए सॉरी 708 708 ये कैसे हो गया जिसने कहा है कि या तो 5 बढ़ रहे हैं या फिर 5 कम हो रहे हैं या क्या कर रहा है आपने तो 100 का वो कम कर दिया सर बेटा 8 बेटा 7 ही बिठाइएगा बस यानी 7 और भाई सिंपल सी बात है 98 या तो इसमें +5 हो रहे हैं अगर काउंटिंग ऑन है या फिर ये -5 हो रहे हैं तो या तो इसमें +5 होगा या फिर इसमें -5 होगा सिंपल सी बात है अब इन दोनों के दरम्यान जो है सब्ट्रैक्शन और एडिशन होगी 807 पर आने पे यहाँ पर सब्ट्रैक्शन होगा हमें काम हो रहा है इसका अंदर इसमें भी आप सब्ट्रैक्शन कर रहे हो जो फर्स्ट नंबर में वही काम सर आखिर क्या एक बार नंबर मुझे पता चल जाए वैसे ही कर दूंगा इनका यहाँ से देखो 812 में जब -5 थे तो आप इसके यहाँ से 807 आप इसमें भी क्या करोगे -5 ही करोगे क्योंकि हर जगह पर सेम नंबर को ही सब्ट्रैक्ट में ऐड करना पड़ता है तो फिर दूसरा नंबर आता है तो 807 में जब 5 को -5 800 है नहीं बचेगा 2 5 माइनस करो 785 2 अब इसका मजीद दोबारा क्या करोगे 5 माइनस करोगे क्योंकि 2 है तो 2 से 12 मिल जाएगा 12 माइनस 5 तो 7 आएगा और यहाँ पर 9 होगा यहाँ पर 7 सर माइनस हो रहा है प्लस नहीं हो रहा तो फिर क्या आएगा सही तो क्या 102 है तो -6 क्या 5 782 82 कैसा आ जाएगा 92 तवज्जो नहीं दे रहे हो फिर -5 करोगे 87 सर ठीक है चलो आप यही कर सकते हैं बहुत बड़ा चक्कर है अभी तो टाइम स्टार्ट हुआ है हमारा टारगेट है कि हम टाइम को कंप्लीट कर लें तो टाइम यहाँ पे एंड हो गया आप कॉपी में लिखो होमवर्क उसके बाद कॉपी मैंने रिकॉर्डिंग कर लिया ऑर्डर में कर दिया आप ये वाला पेज आप होमवर्क में कर ये बढ़िया मिसिंग नंबर्स का है ये मिसिंग नंबर्स का है काउंटिंग ऑन ये वाला अपने सामने करवाइएगा पेज सर जी बात सुने जी कि जैसे हमारी क्लास खत्म होगी रिकॉर्डिंग भी खत्म हो जाएगी रिकॉर्डिंग हाँ वो फिर उसको कन्वर्ट करेगा कन्वर्ट कैसे करते हैं वो खुद ही करेगा करके फिर मैं आपको फोन बना देगा तो वो आपको सेंड करेगा ना मुझे नहीं आपके पास होगी आपके कंप्यूटर में सेव करेगा ओके तो फिर मैं आपको सेंड करूँगा मुझे करने की ज़रूरत नहीं मैंने तो खुद सेव कर लिया है